हाँ, मैसेजेस पे बहुत बातें कर रहा था, मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, सामने खड़ा हूँ, कर जो कर सकता है। ये ले करा। एक बार फिर से लगा हाथ। ये ले लगा दिया। तू करेगा क्या मुझे बोल। तो रुक जा 1 मिनट, तो बताता हूँ मैं। यार वो उस्मान कहाँ होता है यार? वो उस्मान जिसके साथ आपकी लड़ाई हुई थी। हाँ यार वही उस्मान, किधर होता है यार? उसे मिलना है आपने उसके साथ क्या करना है? आपके साथ तो लड़ाई हुई थी उसकी। यार। लड़ाई तो हुई थी पर आप मुझे उससे मिलवा दो। पर चले आ जाए, मिलाते हैं। आगे अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें मैंने मिलना था आपसे। इसका क्या काम पड़ गया मुझसे? अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि क्या हाल है वबरकातुह। उस्मान? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे ठीक है? सॉरी यार, माजरत, उस दिन सबसे साथ हो गया था, माजरत, सॉरी यार। अच्छा ठीक है मोहसिन भाई, आपको माफ़ किया। हसनैन भाई बात सुने। आपने उससे सलाम किया और माफ़ी भी मांगी, और उसने तो आपको मुंह भी नहीं लगाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी शख्स के लिए जायज़ नहीं है कि वो अपने किसी भाई से 3 दिन से ज़्यादा के लिए मुलाकात छोड़ दे, और जब उन दोनों का सामना हो तो ये भी मुंह फेर ले और वो भी मुंह फेर ले, तो इन दोनों में बेहतर वो है जो सलाम करने में पहल करे, यानी जो पहले सलाम करे। हाँ भाई, फिर तो आपने सही किया है। चलो चलते हैं। आ जा।